मेरा नाम सतेंद्र विजयलवान है, लेकिन एक शायर के तौर पे मैं अपना नाम राख बोलता हूँ। ठीक है, तो मैं आप सबको पहले बता दूँ कि मेरा जो हौसला है, मतलब जो मुझे एक लिखने के लिए जो प्रेरित करते हैं, वो मेरे दोस्त हैं, जो बल्कि 2 यहाँ पे भी आए हुए हैं। वैसे और भी आ रहे थे, वो आ ना पाए क्योंकि काफ़ी दूर था। तो फिर मैं आज जो कुछ भी कहूँगा वो अपने दोस्तों के लिए ही, मतलब ये मंच पूरा उनका है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि गौर फरमाइएगा कि ज़मीं पर कहीं भी कोई भी खुदा ना हो, ज़मीं पर कहीं भी कोई भी खुदा ना हो, मेरे दुश्मन के पाले में बुरी दुआ ना हो। ज़मीं पर कहीं भी कोई भी खुदा ना हो, मेरे दुश्मन के पाले में बुरी दुआ ना हो। और बहुत खुशनसीब हूँ मैं, मेरी कलम ने कहा, बहुत खुशनसीब हूँ मैं, मेरी कलम ने कहा, मुझसे मेरे यार कभी जुदा ना हो। बहुत शुक्रिया। कि ज़मीं पर कहीं भी कोई भी खुदा ना हो, मेरे दुश्मन के पाले में बुरी दुआ ना हो। और बहुत खुश नसीब हूँ मैं, मेरी कलम ने कहा, मुझसे मेरे यार कभी जुदा ना हो। और एक वास्तविक घटनाओं पे लिखता हूँ, कोई बनावटी नहीं है। गौर फरमाइएगा कि ढूंढते रहते हैं आशिक हर गली उसे, ढूंढते रहते हैं आशिक हर गली उसे, जिसे आज तक किसी और ने छुआ ना हो। और शुक्रिया। और अगला है कि अब देखिए, छोड़कर जाने का मतलब छोड़ के जाते क्यों है, सुनिएगा कि छोड़कर जाने का मसला ये है कि ढूंढते रहते हैं आशिक हर गली उसे, जिसे किसी और ने आज तक छुआ ना हो। और छोड़कर जाने का मसला ये है, छोड़कर जाने का मसला ये है, सौदा अगर जिस्म का हुआ ना हो। और अगला है कि सुनिएगा कि दाग ना लगाओ इश्क पर राख, क्योंकि मोहब्बत आजकल जो करते वो मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत का उदाहरण है राधा कृष्ण का ही प्रेम, क्यों आज भी जीवित है, अमर है। और मीरा का नाम भी सुना ही होगा। तो आजकल ये कुछ नहीं है जो करते हैं। अब सुनिएगा कि दाग ना लगाओ इश्क पर राख, दाग ना लगाओ इश्क पर राख, तुम्हें शायद ये किसी से हुआ ना हो। बहुत शुक्रिया। वैसे मोहब्बत पे लिखता नहीं हूँ, लेकिन एक शायर लिखता ही मोहब्बत पे है, और उसका मेन मकसद होता है कि वो लोगों को पसंद आए। अब जो लोगों को पसंद आता है उसका लिखने का वही तो एक कारण होता है। तो मैं मोहब्बत की ही तरफ लेके जाऊँगा आपको कि सुनिएगा कि होने को तो कई बार हो सकता है, होने को तो कई बार हो सकता है, एक से ज़्यादा कितना से प्यार हो सकता है। अब एक कुछ पोइट्री है इसी क्रम में, गज़ल भी कह सकते हो आप। गज़ल इसलिए कह सकते हो क्योंकि एक बहुत बड़े शायर ने कहा है कि उर्दू हिंदी में कहो या किसी भी भाषा में कहो, जो बात दिल में उतरे उसे गज़ल कहते हैं। तो मैं आपके दिलों से ही जुड़ना चाहूँगा, और वैसे हर लाइन पे आपकी दाद चाहूँगा। तो सुनिएगा कि तुझे भुलाने में शायद ज़माना लगे, तुझे भुलाने में शायद ज़माना लगे, मैं याद आऊँ अगर बुरा ना लगे। तुझे भुलाने में शायद ज़माना लगे, मैं याद आऊँ अगर बुरा ना लगे। और तेरे होठों के लिफाफे आज भी कैद है, तेरे होठों के लिफाफे आज भी कैद है, ये इश्क नया बदन पुराना लगे। अगला है कि मोहब्बत का दस्तूर ही कुछ ऐसा है, मोहब्बत का दस्तूर ही कुछ ऐसा है, वो शख्स हर रोज़ ही सुहाना लगे। बहुत शुक्रिया। और बिल्कुल ये वास्तविक घटना है, आप देखा भी होगा। और मैं कहना चाहूँगा कि चेहरे की झुर्रियाँ उदास बैठ जाती है, जिन्हें मतलब अपने हुस्न पे ज़्यादा गुरूर होता है, उनके लिए है कि चेहरे की झुर्रियाँ भी उदास बैठ जाती है, ऐ हुस्न तुझे हुस्न की भी दुआ ना लगे। और अगला है कि सुनिएगा कि तेरा ख्याल मेरे कांधे पे रोता है, तेरा ख्याल मेरे कांधे पे रोता है, दर्द इतना कि कोई दवा ना लगे। और अगला है कि मेरी सादगी ने इश्क ये कह के किया, मेरी सादगी ने इश्क ये कह के किया, ये दिल तेरे बाद किसी पर ना लगे। और अगला है कि कुदरत तेरी तबाही ने मार दिया मुझे,
कुदरत तेरी तबाही ने मार दिया मुझे, मेरी और ही क्यों तेरा निशाना लगे। बहुत शुक्रिया। कि कुदरत तेरी तबाही ने मार दिया मुझे, मेरी और ही क्यों तेरा निशाना लगे, और मेरे मरने पर भी उसे रोने की फुर्सत ना मिली। मेरे मरने पर भी उसे रोने की फुर्सत ना मिली, राख मेरा मरना भी उसे कोई बहाना लगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और इसी प्रकार से एक और भी है जो सुना रहा हूँ कि इस मुद्दे पर बात कौन करे। ये भी वास्तविक है, कोई बनावटी नहीं लिखता हूँ कि मतलब चांद तारे तोड़ के दे दूंगा, वो कुछ नहीं है। एक वास्तविक है कि सुनिएगा कि इस मुद्दे पर बात कौन करे, इश्क में ज़कात कौन करे। ज़कात का मतलब होता है त्याग, दान। कि इस मुद्दे पर बात कौन करे, इश्क में ज़कात कौन करे। शहर तो बेवफाओं से भरा है, शहर तो बेवफाओं से भरा है, मेरे मुंतज़िर यहाँ रात कौन करे। बहुत शुक्रिया। और हिज्र का साया उसकी खामोशी में है, हिज्र का साया उसकी खामोशी में है, वो मुतमईन है कि आगात कौन करे। बहुत शुक्रिया। और इश्क करे या करे कोई सौदा, इश्क करे या करे कोई सौदा, तेरे पैरों में ये कायनात कौन करे। और ये है कि होता नहीं है मुकम्मल नए आशिकों का इश्क, होता नहीं है मुकम्मल नए आशिकों का इश्क, मसला ये है कि जात पात कौन करे। और सुनिएगा कि उसके वादों ने कई दफ़ा मारा है राख, उसके वादों ने कई दफ़ा मारा है राख, रहने दो इस सफ़र को भला साथ कौन करे। बहुत शुक्रिया। और आप चाहो तो एक आखिरी सुना सकता हूँ, एक और भी है कि मुझे कोई भी एहसान नहीं चाहिए, मुझे कोई भी एहसान नहीं चाहिए, मेरे दुश्मन की जान नहीं चाहिए। मुझे कोई भी एहसान नहीं चाहिए, मेरे दुश्मन की जान नहीं चाहिए, कट जाती तेरे बगैर भी। मुझे कोई भी एहसान नहीं चाहिए, मेरे दुश्मन की जान नहीं चाहिए, कट जाती तेरे बगैर भी, ये ज़िंदगी इतनी आसान नहीं चाहिए। बहुत शुक्रिया। और साल भर ठहर जाए अच्छा है, साल भर ठहर जाए अच्छा है, जो घर जलाए वो मेहमान नहीं चाहिए। और अगला है कि बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कि साल भर ठहर जाए अच्छा है, जो घर जलाए वो मेहमान नहीं चाहिए। और कच्ची दीवारें ही बेहतर है मगर, कच्ची दीवारें ही बेहतर है मगर, इश्क में झूठे ऐलान नहीं चाहिए। बहुत शुक्रिया। कि कच्ची दीवारें ही बेहतर है मगर, इश्क में झूठे ऐलान नहीं चाहिए। और ये बिल्कुल वास्तविक बात है। फिर कहूँगा कि 7 जन्मों तक साथ कौन रहता है, 7 जन्मों तक साथ कौन रहता है, रहने दो मुझे ये जुबान नहीं चाहिए। और अगला है कि हुस्न के आगे जो मर जाता है, हुस्न के आगे जो मर जाता है, ऐ खुदा ऐसा कोई ईमान नहीं चाहिए। और मैं ठीक हूँ ज़मीं पर रहने दो, मैं ठीक हूँ ज़मीं पर रहने दो, मुझे ये आसमान नहीं चाहिए। और फलक जी भर रोने के लिए, फलक जी भर रोने के लिए, बारिशों को कोई मकान नहीं चाहिए। और मैं सबसे पसंदीदा लाइनें हैं मेरी ये 4, वो सुनाऊंगा कि नए आशिकों को भी इश्क करना है, नए आशिकों को इश्क करना है, मगर दिल को भी नुकसान नहीं चाहिए। नए आशिकों को भी इश्क करना है, मगर दिल को भी नुकसान नहीं चाहिए। और राख सादगी बेवफा का सबूत नहीं, राख सादगी बेवफा का सबूत नहीं, हर किसी को बिस्तर पर निशान नहीं चाहिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और एक आखिरी है, ये भी ऐसा ही है, मोहब्बत पे ही है कि मुझे इतना भी आसान ना समझा कर, मुझे इतना भी आसान ना समझा कर, दिल लगाने का सस्ता सामान ना समझा कर, मुझे इतना भी आसान ना समझा कर, दिल लगाने का सस्ता सामान ना समझा कर, अगर इश्क है तो बता इश्क है मुझे, चंद दिनों की भीड़ को खानदान ना समझा कर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और मुट्ठी भर भी हासिल ना हो पाऊंगा मैं,
मुट्ठी भर भी हासिल ना हो पाऊंगा मैं, मेरी तहजीब को उजड़ा मकान ना समझा कर। और ये जो तेरे होने को अपना होना कहता हूँ, ये जो तेरे होने को अपना होना कहता हूँ, इश्क है मुझ पर कोई एहसान ना समझा कर। बहुत शुक्रिया। और अगला है कि मेरी फितरत है पागल होना, मेरी फितरत है पागल होना, मुकर जाऊं कभी वो जुबान ना समझा कर। और तू छोड़ दे तो मर जाऊंगा मैं, तू छोड़ दे तो मर जाऊंगा मैं, ये सुनकर कोई मरा तूफान ना समझा कर। और मैं खेल लूं तेरे जिस्म से मेरे उसूल में नहीं, मैं खेल लूं तेरे जिस्म से मेरे उसूल में नहीं, मेरी सादगी को मेरे इश्क यूं नादान ना समझा कर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और टूटना हार है यकीनन मियाँ मगर, टूटना हार है यकीनन मियाँ मगर, मोहब्बत को जंग का मैदान ना समझा कर। और हार कर मुझे तबीयत से रोइएगा, हार कर मुझे तबीयत से रोइएगा, इसे फ़कत मेरा ही नुकसान ना समझा कर। और मेरे आंसू कुछ रोज़ बेवफा को रोएंगे, मेरे आंसू कुछ रोज़ बेवफा को रोएंगे, राख ज़रा सी उड़ान को कोई आसमान ना समझा कर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।